दोस्तों अगर आपको बकरी पालन का लोन लेना है तो आप एनएलएम स्कीम से लोन ले सकते हैं या फिर नाबार्ड से लोन ले सकते हैं। यहाँ पर जो लोन मिल रहा है उस पर आपको 50% तक की सब्सिडी दी जा रही है। अब यह सब्सिडी 35% से 50% तक मिल रही है। यहाँ पर 35% तो सब्सिडी है वह केवल ओबीसी और जनरल कैटेगरी को दी जा रही है और 50% की सब्सिडी एससी, एसटी और अनुसूचित जाति जो मध्यम वर्ग के किसान हैं उनको दी जा रही है। दोस्तों अब किसी भी किसान को ऑनलाइन अप्लाई करना है और नाबार्ड या एनएलएम से सब्सिडी पर बकरी पालन के लिए लोन लेना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, यहाँ से आप इसकी पूरी प्रक्रिया की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें।